प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आई हुई लोकल 5:58 की छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस जाने वाली धीमी लोकल है। प्लॅटफॉर्म क्रमांक 1 वर आलेली लोकल 6:12 कर्जतला जाणारी धीमी लोकल आहे। प्लॅटफॉर्म क्रमांक 1 पर आई हुई लोकल 6:12 की कर्जत जाने वाली धीमी लोकल है। प्लॅटफॉर्म क्रमांक 5 वर येणार लोकल 6:59 स्थानकों रुकेगी। ही लोकल ठाणे घाटकोपर कुर्ला